मैंने दोस्तों फ्लिपकार्ट से Realme Pad 2 लाइट टैब मंगवाया था दोस्तों, जिसकी कॉस्टिंग हमें पड़ी थी 10,500 रुपया। तो अब हम इस टैब के बारे में बात करते हैं दोस्तों। ये मैं मंगवाया था 4 GB रैम 128 GB वो मंगवाया था दोस्तों। मैं ये पर्पल कलर में मंगवाया था। तो आप देख सकते हैं कितना ही ज़्यादा खूबसूरत कलर है। अगर आप स्टूडेंट हैं दोस्तों तो आपके लिए टैब काफ़ी ही ज़्यादा अच्छा होने वाली है। और इसका बैटरी बैकअप काफ़ी ही अच्छा है दोस्तों। 8300 mAh का बैटरी बैकअप है और 20 वाट का चार्जिंग दिया गया है, जो कि काफ़ी जल्दी चार्ज हो जाता है। और बात करें कैमरे की दोस्तों, कैमरा इसे 5 MP का कैमरा है दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे।